आप सुन रहे हैं 90.4 कुमाऊं वाणी। अपुन रेडियो अपुन बात। दोस्तों नमस्कार, कुमाऊं वाणी सुनने वाले सभी श्रोताओं को, और मैं आपका रेडियो दोस्त जितेन। जैसा कि आप सब जानते हैं, बारिश का मौसम है। इस मौसम में सड़क सावधानियों के रूप में हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो इसी संदर्भ में आज हमारे साथ आपदा प्रबंधन अधिकारी नैनीताल से शैलेश कुमार जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। तो हम उनका स्वागत करते हैं। शैलेश जी, बहुत बहुत स्वागत है कुमाऊं वाणी में आपका। जी धन्यवाद। कुमाऊं वाणी के सभी श्रोताओं को मेरा नमस्कार जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर। मानसून और रुक रुक के हो रही बारिश के समय में जो हमारे उत्तराखंड का पहाड़ों से प्लेन्स की तरफ, प्लेन से पहाड़ों की तरफ स्थानीय लोगों का और यहाँ के आने वाले जो टूरिस्ट हैं उनका आवाजाही बनी रहती है। तो इस समय में मुख्य रूप से किन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए? सबसे पहले तो क्योंकि जो हमारे क्षेत्र हैं वो भौगोलिक रूप से बड़ी विषमताएं हैं यहाँ पर जी। कहीं पर मैदानी क्षेत्र है, कहीं पर्वतीय क्षेत्र है, और जगह जगह पर आप देखते हैं कि नाले गदेरे जो वो रोड को क्रॉस करते हैं जी। तो सबसे पहले तो हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि जब भी हम ऐसे क्षेत्रों में निकल रहे हैं, जो मौसम विभाग है उसने हमें क्या अलर्ट कर रखा है, क्या चेतावनियां दे रखी, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि पर्वतीय क्षेत्रों में इन्हीं अलग अलग क्षेत्रों में एकाएक कहीं पर ज्यादा बारिश हो जाती है। तो उस समय हम जिस मार्ग से आ रहे होते हैं वहाँ बारिश नहीं पड़ रही है, और हम जिस जगह जा रहे हैं वहाँ अच्छी बारिश हो रही है। तो ऐसे में भूस्खलन या त्वरित रूप से बाढ़ का आना या गदेरों का बढ़ जाना एकाएक, वो हमें देखने को मिलता है जी। और जानकारी न होने या जानकारी के अभाव में या बहुत ज्यादा जल्दीबाजी के कारण भी कुछ दुर्घटनाएं जो है विगत कई वर्षों में देखने में आई हैं। तो हमें तो सबसे पहले तो मौसम का ध्यान रखना चाहिए और उस क्षेत्र की थोड़ी भौगोलिक जानकारी हमें आसपास के लोगों के द्वारा या वहाँ जो सूचनाएं उपलब्ध हैं, जो नेट के माध्यम से उपलब्ध हैं या विभिन्न कार्यालयों से मिल सकती हैं, तो उनसे संपर्क कर लेना चाहिए कि इन क्षेत्रों में इस समय में हमें जाना कैसा रहेगा, हमें क्या सावधानियां रखनी चाहिए, या इस समय हम वहाँ जाएं या न जाएं। वैसे प्रशासन तो पूरी तरीके से मुस्तैद है और ऐसे संवेदनशील क्षेत्रों में हम लोग कॉशन बोर्ड भी लगाते हैं। जिस समय ज्यादा बारिश होती है तो वहाँ पर टीमें भी तैनात की जाती हैं ताकि वाहनों को रोका जाए थोड़ी देर के लिए, जो 1 घंटे 2 घंटे तक एकाएक पानी निकलता है तेज बहाव में। बिल्कुल। तो ये तो हमें ध्यान रखना चाहिए, जो प्रशासन द्वारा जो व्यवस्था की गई है उसको पूरी तरीके से हम फॉलो करें, उसको जल्दीबाजी न दिखाएं, क्योंकि प्राय ऐसा होता है कि स्थानीय लोग भी रोकते हैं, मना करते हैं कि आगे नाले में पानी में बहाव तेज है, लेकिन हमें कुछ थोड़ी जल्दीबाजी की वजह से हम उनके जान को जोखिम में डाल देते हैं। तो सर दूसरी चीज़ आती है, अगर कोई सड़क हादसा हो जाए तो वहाँ पर स्थानीय लोगों की क्या भूमिकाएं रहती हैं? तो वो किस तरीके से राहत पहुँचा सकते हैं या प्रशासन तक इसकी सूचना कैसे पहुँचाएं? तो ये भी एक ज़रूरी बात है कि लोग जब वहाँ पर हादसा होता है तो एक घबराहट का माहौल हो जाता है। तो उससे पूर्वत ऐसी क्या सूचना हमारे पास रहनी चाहिए जिससे हम उनकी मदद कर सकें? जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया। और कम्युनिटी जो होती है, समुदाय जो होता है, उसको फर्स्ट रिस्पॉन्डर भी कहा जाता है जी। और उत्तराखंड शासन तो अब इस दिशा में चल पड़ा है कि हम कम्युनिटी को फर्स्ट ट्रेंड रिस्पॉन्डर बोले हैं जी। तो उसके दृष्टिगत नया पंचायत स्तर पे बहुत से प्रशिक्षण पूर्व में कराए गए हैं। उनसे हम लोग लगातार संपर्क में रहते हैं, जो लोग अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में निवासरत हैं। तो जो रिस्पॉन्डर है हमारा, जो सबसे पहला रिस्पॉन्ड करता है, वो लोकल कम्युनिटी ही होती है, या तो आसपास के दुकानदार हुए या कोई आसपास के जो निवासी लोग हैं, गांव के लोग हैं। तो उन्हें तो सबसे पहले ये चाहिए कि उसको उस घटना के बारे में तुरंत जो भी नजदीक का थाना, पुलिस चौकी, हॉस्पिटल, तहसील जी, या फिर जिला कार्यालय में, तो आप सभी लोगों को पता ही है कि आपदा का एक टोल फ्री नंबर है 1077 जी 1077, जिस पर भी वो कॉल करके सबसे पहले वो सूचित कर दें कि यहाँ पर इस तरह की घटना घटित हुई है, ताकि जो स्थानीय स्तर पर राहत एवं बचाव कार्य उन लोगों ने शुरू कर दिए हैं, उससे उनको बाहर से भी जल्दी से जल्दी मदद वहाँ पर पहुँच सके। जो हमारी टीमें हैं, पुलिस की टीमें, हेल्थ की टीमें
या बड़ी घटना होने पे एसडीआरएफ एनडीआरएफ को भी बुलाया जाता है। जी। तो स्थानीय नागरिक की तो बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अगर कोई घटना हुई तो उससे होने वाला नुकसान कैसे कम से कम हो, वह वहाँ का जो नागरिक है वही सुनिश्चित करता है। वो जितनी जल्दी सूचना को उसी पर वह जो है निर्भर करता है। जी। शैलेश जी, आपने जिला प्रबंधन इकाई की तरफ से नैनीताल जनपद के हमारे तमाम श्रोताओं को एक मैसेज दिया, तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं सर। जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। जी, शुक्रिया। आप सुन रहे हैं 90.4 कुमाऊं वाणी। आपण रेडियो आपण बात।